जो भाई बहन बचपन में प्यारे लगते हैं, क्योंकि माँ बाप जो भी कमाते हैं वो बराबर बांट के देते हैं और उसमें मिल बांट के खाना होता है। जैसे ही हम बड़े हो जाते हैं, कोई ज़्यादा कमा रहा है, कोई कम कमा रहा है, कोई सक्सेस है, कोई नहीं है, कोई ज़्यादा मेहनत कर रहा है, कोई कम मेहनत कर रहा है, किसी का हस्बैंड कैसा, किसी का वाइफ कैसी। जैसे ही हम शादी कर लेते हैं और जैसे ही अगर हम सक्सेस पा रहे हैं या नाकाम हो रहे हैं, हम कुछ भी हो रहे हैं जीवन में, तो वो भाई बहन, वो बचपन वाले भाई बहन नहीं रह जाते। क्योंकि ऑफ कोर्स सबका अपना अपना ओहदा बन जाता है उसके बाद, और ईगो आ जाती है बीच में। और जो देने लगता है वो उसको लूट खाने के लिए बैठे रहते हैं, और जो नहीं देता है वो अपना आराम से रहता है। माने एक ही माँ बाप के औलाद भी कितने डिफरेंट हो सकते हैं।